अबे ऐसे कर, इसको रख के आजा। चल पीछे घुमा, चल यहाँ। अब चलना। मैं ट्रेन पे यहाँ से आई हूँ और तो मेरा आपका फ्रेंड दिखना है। ये रहा मेरे फ्रेंड का नाम है स्तोतिशा। ठीक से पूछो। स्तोतिशा। ठीक है? नहीं। स्तोतिशा। हाँ। ये बाहर से टूटी है। देख मैंने लव यू कर दिया। मैंने तुझको दिखाई दे रहा है। तुम मम्मी के साथ बैठा है और तो मैंने अभी तुझको दिखाई दे रहा है। देख मैंने आपको दिखाई दे रहा है।